दोस्तों आपने फिल्मों वगैरह में देखा होगा कि किसी के चिल्लाने या तेज आवाज से शीशे टूट जाते हैं, लेकिन क्या ये रियल में भी हो सकता है? क्या सच में किसी तेज आवाज से कांच टूट जाता है? आइए देखते हैं इस वीडियो में। दरअसल ये एक्सपेरिमेंट इंडिया के फेमस यूट्यूबर मिस्टर इंडियन हैकर ने किया है। सब्सक्राइब करो पहले, हाँ जल्दी करो। मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी भी दबा देना। उन्होंने सबसे पहले एक म्यूजिक सिस्टम तैयार किया ताकि बहुत तेज आवाज हो सके। उसके बाद एक कांच के गिलास को स्पीकर के सामने रख दिया और 500 हर्ट्ज तक म्यूजिक को चलाया, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। उसके बाद वॉल्यूम का और बढ़ाया तो गिलास टूट गया। तो दोस्तों इसका मतलब किसी तेज आवाज से गिलास टूट जाता है।